इस बार बिहार में किसकी सरकार? 25 से 30 फिर से नीतीश, ऑफ कोर्स नीतीश कुमार। किसकी सरकार भाई? किसकी सरकार? नीतीश कुमार। किसकी सरकार इस बार? नीतीश कुमार। नीतीश कुमार। कारण बताइए। कारण का बिहार का विकास बिना नीतीश कुमार का हो ही नहीं सकता। कुमार की सरकार बनेगी, इसमें कोई संदेह नहीं है। एनडीए की सरकार बनेगी। वजह की काम हुआ है, विकास हुआ है, करप्शन कम हुआ है, अपराध कम हुआ है। इस सरकार में बहुत सारा काम हुआ है विकास का। मेडिकल कॉलेज नहीं थे, हर जिला में मेडिकल कॉलेज खुलने जा रहा है। पॉलिटेक्निक कॉलेज, सारे कॉलेज खुल रहे हैं। विकास, सड़क देखिए, हाईवे देखिए, हर तरह से आदमी पटना जाने में पहले 6 घंटा लगता था, अब आदमी 2 घंटा में जाता है। सरकार किसकी चाहते हैं? रोजी रोजगार दिया है जिसका चाहते हैं। और किसका? किसने दिया है? मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। और क्या क्या दिया है? हमको जब अन्न दे दिया तो और क्या चाहिए है? कौन दिया? अन्न के अलावे दूसरा देने वाला नीतीश कुमार के अलावे कौन है? कोई है? देखिए यहाँ, इधर देखिए, ये श्री टेक्सटाइल बोर्ड लगा हुआ है। मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के द्वारा यह मिला है और इसी से हम इतना डेवलप किए, 10,000 से 30 लाख हैं। तो हम उसका ना वोट देंगे? हम किसको वोट देंगे? जन नीतीश, उधरे हम रहेंगे। 2025 फिर से नीतीश। जो विकास को किया है बिहार में उसी को जिताना। नीतीश कुमार ने सब चीज को आगे बढ़ाया है, तो नीतीश कुमार को ही जिताना सबसे बड़ी काम रहेगा। कि देखिए, हमारे पास रोड नहीं था, बिजली नहीं था, पानी नहीं था। गांव में, मैं गांव से बिलोंग करता हूं, काफी समस्या गांव में था, सबका निवारण उन्होंने किया है। काफी बहाली भी किया है। जिस गाँव में मेरा फर्स्ट सर्विस हुआ था, आज हमारे गाँव में लगभग 25-30 सर्विस है। तो ये नीतीश कुमार का दिन है और ये दूसरे से संभव नहीं है। इसलिए ये बताइए मैडम, आप लोग सभी जगह जाती है, न्यूज बनाती है, लेकिन उन्होंने वो करेंगे और ये कर रहे हैं, तो हम किसको भरोसा देंगे? किसी का पीढ़ी जो चोरी किया हुआ है उसको तो नहीं ना जिताएगा बिहार, कभी नहीं जिता सकता। हाँ, इतना मानिए कि 25 से 30 फिर से नीतीश।